हाँ जब क्या चीज़? हाँ भाई, रतन टाटा ने डायरेक्ट उसको कॉल किया है, ये नहीं पता चला क्या तुमको? मेरी पोस्ट डिलीट हुई है। ये लाइक गई लेकिन टाटा का हाँ, टाटा का तरफ से वही आ गया था। ठीक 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 है, जैसे आपको मन करे वैसे बन
नहीं तो मैं पत्थर दे दो इसी को फोड़ेगा। एक बार में मारिए, उसके बाद जल गाड़ी के ऊपर फेंकते हुए घूम जाइए। इस पे पत्थर चाहो तो गिराते हुए घूम जाना है गाड़ी के ऊपर, जल गाड़ी के ऊपर। बोले बजरंगबली महाराज राज की जय। चलो तो गिराते हुए घूम जाइए, घूम जाइए साथ में। चलो सुपर से 1 लीटर टंकी 60